ये है बोलेरो मैक्सी ट्रक, छोटे बोनट वाली पिकअप, आप देख लो। और जिस भी भाई को साइड कमानी करानी हो तो संपर्क करें। ये साइड वाले पट्टों में हो गई। ये देख लीजिए भाई साहब, साइड वाले पट्टों में करवानी हो तो हमसे संपर्क करें। न कोई दिक्कत, न साइड की कोई। छोटी वाली पिकअप को आप बाकायदा देख सकते हो। न ट्यूब बदलने का झंझट, न कोई झंझट।